हेलो फ्रेंड्स, आई एम शबनम। वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज ये लेके आई हूँ मैं मफलर टीनेजर्स के लिए, लेडीज़ के लिए। और देखिए, ये मैंने इस तरह से यहाँ पर पॉम पॉम लगाए हैं। और ये पॉम पॉम मैंने पॉम पॉम मेकर से बनाई हैं। और इसकी जो लेंथ मैं आपको बता देती हूँ, ये लेंथ 80 इंचज़ है और आप कम ज़्यादा कर सकते हो। और जो इसकी ब्रेड्थ है, देखिए ये 7.5 इंचज़ इसकी ब्रेड्थ है। और ये भी आप कम ज़्यादा कर सकते हो। और देखिए, ये इस तरह से बना है और ये बहुत ही सुंदर लग रहा है फ्रेंड्स। और ये हमारा थिक यार्न है, तो इसलिए बहुत जल्दी बन करके रेडी हो गया है। और इस तरह ये मैंने दूसरी साइड भी पॉम पॉम लगाए हैं। दोनों साइड मैंने 2 पॉम पॉम लगाए हैं और बड़े साइज़ के लगाए हैं कि जो बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो चलिए बनाते हैं आज इस वीडियो में। फिर इसके लिए यूज़ कर रहे हैं हम वर्धमान की मैग्नस वूल और शेड नंबर है 2। और इसके लिए निटिंग नीडल यूज़ करेंगे हम 7.5 mm। और पॉम पॉम हम इससे बनाएंगे। ये थिन यार्न है क्योंकि वो यार्न मैग्नस बहुत ही थिक यार्न है, तो इसलिए ये यूज़ करेंगे। ये वर्धमान का ब्रीलॉन है और ये पॉम पॉम मेकर है। और ये 4 साइजेस हैं मेरे पास। तो पहले मैंने एक वीडियो बनाई हुई है जिससे मैंने छोटे साइज़ के पॉम पॉम बनाने बताए थे। और हम किसी भी ये पॉम पॉम मेकर से ये पॉम पॉम बनाएंगे तो प्रोसीजर सेम रहेगा। तो अब जो मैं यूज़ करने वाली हूँ इससे बनाऊँगी और उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ से देख करके आप पॉम पॉम जो है वो बना सकते हैं। इसके लिए हम सिंगल थ्रेड से स्टिचेज डालेंगे। 38 3 8 24 प्लस 6 30 स्टिचेस, तो हमारे पैटर्न पर बिल्कुल सेट रहेंगे। तो थोड़ा हम लूज़ डालेंगे, इसे टाइट नहीं डालेंगे। ये 30 स्टिचेस मैंने कास्ट ऑन किए और मेरी जो फर्स्ट रो है वो रॉन्ग साइड से है, इसलिए रॉन्ग साइड से रो सारे फंदे उल्टी बनाएंगे। अगर आपकी ये राइट साइड है तो आप जैसे हम राइट साइड से रो बनाएंगे वो रो ही आप फर्स्ट रो में बना सकते हो, वैसे ही पैटर्न स्टार्ट कर सकते हो। और मैं ये सारे फंदे उल्टे बना करके ये रो कंप्लीट करूँगी। रॉन्ग साइड से रो मैंने उल्टे फंदों की बना ली और लास्ट में है 1 स्टिच रह गया और इसे हमने स्लिप करना है। अब हमारी पैटर्न की रो स्टार्ट होती है और ये रो 1 राइट साइड से काउंट करेंगे इसे हम। और ये फर्स्ट स्टिच उल्टा बनाएंगे और अब हमारा रिपीट पैटर्न स्टार्ट होता है यहाँ से। तो पर्ल 1, ये रिपीट पैटर्न यहाँ से पर्ल 1 निट 2, 2 फंदे सीधे, पर्ल 1 एक फंदा उल्टा, 4 फंदे सीधे, निट 4। अब देखिए, यही हम 8 स्टिचेज रिपीट करेंगे, इसको छोड़ेंगे यहाँ से। पर्ल 1 निट 2, पर्ल 1 निट 4, ये 8 फंदे हम रिपीट करते जाएंगे। अगेन पर्ल 1 निट 2, पर्ल 1 निट 4, 4 फंदे सीधे। ये 3 टाइम्स हमारा ये रिपीट होंगे। और फिर पर्ल 1, फिर निट 2, फिर पर्ल 1, फिर निट 4, 1 2 3 एंड 4। अब ये हमारा रिपीट पैटर्न यहाँ पर ओवर हुआ। अब पर्ल 1 निट 2, पर्ल 1 और ये बैक साइड करेंगे और इसको स्लिप करेंगे। अब रॉन्ग साइड से रो 2, पर्ल 1। अब यहाँ से हमारा रिपीट पैटर्न स्टार्ट होगा। जैसे फंदे दिखाई दे रहे हैं वैसे ही बनाने हैं। देखिए, ये फंदा सीधा दिखाई दे रहा है, इसे हम सीधा बनाएंगे। निट 1,
ये 2 फंदे उल्टे, पर्ल 2, देखिए ये फंदा सीधा दिखाई दे रहा है, सीधा बनाएंगे, और ये 4 फंदे उल्टे दिखाई दे रहे हैं, पर्ल 4। तो ये 8 स्टिचेस हमने रिपीट करनी है। ये 8 फंदे रिपीट करेंगे, निट 1 पर्ल 2 निट 1 पर्ल 4, एक फंदा सीधा, 2 फंदे उल्टे, जैसे दिखाई दे रहे हैं हमने वैसे ही डालने हैं। ये उल्टे दिखाई दे रहे हैं, उल्टे डाल देंगे, ये सीधा दिखाई दे रहा है, सीधा डालेंगे, और ये 4 फंदे उल्टे दिखाई दे रहे हैं, उल्टे डाल लेंगे। रो 2 रॉन्ग साइड से जैसे हमने बनाई है, रॉन्ग साइड से सारी रोज ऐसे ही बनेगी। निट 1, पर्ल 2, 2 फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, पर्ल 4, 4 फंदे उल्टे। अब यहाँ पर हमारा रिपीट पैटर्न ओवर होता है। इसके बाद देखिए जैसे ये दिखाई दे रहा है, इन्हें भी हमने वैसे ही बनाना, सीक्वेंस हमारा वही रहेगा। निट 1 पर्ल 2, एक फंदा सीधा, 2 फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, और लास्ट वाला हमने स्लिप करना है। इसको ऐसे ही थ्रेड इधर रहने देंगे और स्लिप करेंगे। और अब हमारी रो है 3rd राइट साइड से। तो अब ये पर्ल 1, उसके बाद रिपीट पैटर्न स्टार्ट होता है, जैसे दिखाई दे रहे हैं वैसे ही बनाएंगे। पर्ल 1, ये 2 फंदे सीधे हैं, इन्हें सीधा बनाएंगे। निट 2, ये एज इट इज, ये 4 स्टिचेस एज इट इज चलेंगे, ये वाले 4 स्टिचेस ये एज इट इज चलते जाएंगे। और जो हमने 4 फंदे सीधे बनाए हैं, 4 निट किए हैं, वो वाले पे हमने ये इस पर केबल ट्विस्ट करना है। ये 4 फंदे सीधे आए, अब हम इसमें केबल ट्विस्ट करेंगे। तो क्या करेंगे, ये वाले जो 2 फंदे हैं इनको हम आगे से इधर लेके जाएंगे, और ये वाले 2 फंदे इनको पीछे से आगे लाएंगे। तो कैसे करेंगे देखिए, या तो आप ऐसे करिए, इसको ऐसे नीडल में डाल लीजिए, और फिर ये चारों फंदे निकालिए, और ये वाले फंदे के ऐसे थंब रखिए, और इसे इसको ऐसे लीजिए, तो इनको फिर वापस इस नीडल पे लीजिए। तो ये इस तरह से ट्विस्ट हो गया। अब ये फंदे जो हैं सीधे बनाएंगे। यहाँ पर हमारा रिपीट पैटर्न ओवर होता है, और ये 3rd रो है हमारी राइट साइड से। अब जैसे दिखाई दे रहे हैं, पर्ल 1, एक फंदा उल्टा, 2 फंदे सीधे, निट 2, पर्ल 1, ये 4 फंदे एज इट इज चलते जाएंगे। और ये वाले, अब जैसे हमने यहाँ पर ट्विस्ट किया, आप यहाँ भी ऐसे ट्विस्ट कर सकते हो, अगर आप इसको चेंज करके भी ट्विस्ट कर सकते हो। तो अब हमने क्या किया था, इनको ऐसे आगे से लाए थे, अब हम इनको पीछे वालों को आगे से ऐसे लाएंगे। तो अब या तो ऐसे निकालिए, ऐसे डाल लीजिए, और इसको निकालिए, और इसे थोड़ा थंब के साथ या फिंगर के साथ, बैक साइड को तो फिंगर के साथ ही इसे पकड़ेंगे थोड़ा, तो ऐसे डाल लीजिए। अब देखिए ये इधर को गए हैं, ये इधर को आ गए, तो ये 4 स्टिच आप सेम ऐसे भी कर सकते हो। तो ये फंदे 4 सीधे डालेंगे, निट 4, यहाँ पर हमारा रिपीट पैटर्न ओवर होता है। देखिए इस तरह से, ये ऐसे बना है, ये इस तरह से बना है। अब अगेन पर्ल 1, अब ये फंदे सीधे हैं, निट 2, 2 फंदे सीधे, अब ये फंदा उल्टा है, इसे उल्टा बनाएंगे। अब एक केबल और है, हमने टोटल 3 केबल बनाई हैं। अब हम इस केबल को पहले केबल की तरह बनाएंगे जैसे ये बनाया था। इसमें हम ये वाले स्टिचेज जो है ये आगे से लेके गए थे, तो इसलिए हम ये वाले जो स्टिचेज है वो इस तरह से नीडल में डाल लेंगे। इसको नीडल में डालने के बाद चारों स्टिचेज उतारेंगे, लेकिन इनको हम ऐसे थंब के साथ पकड़ेंगे, ऐसे रखेंगे ताकि ये गिरे नहीं। और अब हम इसे इस तरह से डालेंगे। अब ये बना लेंगे, और यहाँ पर हमारा रिपीट पैटर्न ओवर होता है। और ये स्टिचेज देखिए जैसे रहे दिखाई दे रहे हैं, हमने वैसे ही बनाना है। पर्ल 1, निट 2,
पर्ल 1, yarn बैक साइड, स्लिप 1। अब रो है हमारी फोर्थ रॉन्ग साइड से, सेम एज रो 2, पर्ल 1, रिपीट पैटर्न स्टार्ट। ये फंदा सीधा बनाएंगे, निट 1, पर्ल 2, देखिए ये एक फंदा सीधा है, सीधा बनाएंगे और ये 4 फंदे उल्टे हैं, उल्टे बनाएंगे। तो रो 2 की तरह ही हमने इसे कंप्लीट करना है। तो ये मैं कंप्लीट करके फिर आपको दिखाती हूँ। अब फोर्थ रो मैंने कंप्लीट कर ली। देखिए अब ये साफ स्टिचेस हमारे दिखाई दे रहे हैं। अब जैसे जैसे दिखाई दे रहे हैं हमने वैसे ही बनाने हैं। तो फिफ्थ रो राइट साइड से सेम एज रो 1, ये हमने फंदा उल्टा बनाया और यहाँ से हमारा रिपीट पैटर्न स्टार्ट होता है। तो पर्ल 1, ये फंदा भी उल्टा बनेगा। तो पहले 2 स्टिच हमारे उल्टे बनते हैं। अब 2 फंदे सीधे, निट 2, पर्ल 1 और ये केबल के 4 स्टिचेस सीधे, निट 4। तो ऐसे ही हम रिपीट करते जाएंगे। पर्ल 1, निट 2, पर्ल 1, निट 4, एक फंदा उल्टा, 2 फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, 4 फंदे सीधे। तो इसी तरह हम ये रो कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिए इस तरह से रो मैंने कंप्लीट कर ली। अब रो रॉन्ग साइड से हमारी 6th रो है, सेम एज रो 2, पर्ल 1, रिपीट पैटर्न स्टार्ट, निट 1, पर्ल 2, निट 1, पर्ल 4। तो यही हम रिपीट करके रॉन्ग साइड से रो कंप्लीट करेंगे। अब हमारा यहाँ पर रिपीट पैटर्न ओवर होता है। अब रो 7th राइट साइड से, तो ये रो भी हमने 1 रो की तरह ही बनानी है, फर्स्ट रो की तरह ही। पर्ल 1, यहाँ से हमारा रिपीट पैटर्न स्टार्ट होता है। पर्ल 2, पर्ल 1, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट हुआ। पर्ल 1, निट 2, सॉरी, 2 फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, 2 फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, 4 फंदे सीधे। और ये फंदे जैसे हमारे दिखाई दे रहे हैं हमने वैसे ही बनाते जाना ऊपर। तो ये रो बना लेती हूँ मैं। अब देखिए ये 7th रो मैंने कंप्लीट कर ली। अब रो 8th रॉन्ग साइड से, तो जैसे दिखाई दे रहे हैं हमने वैसे ही बनानी है, सेम एज रो 2, पर्ल 1, रिपीट पैटर्न स्टार्ट, निट 1, पर्ल 2, निट 1। अब रिपीट पैटर्न है, एक फंदा सीधा, एक 2 फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, 4 फंदे उल्टे, ये जो केबल वाले हैं 4 फंदे उल्टे, ये रिपीट करते जाएंगे और हम अपनी रो कंप्लीट करेंगे। अब फ्रेंड देखिए मैंने ये बना ली अपनी रो, 8th रो कंप्लीट कर ली मैंने। और यहाँ पर अब हमारा रिपीट पैटर्न स्टार्ट होगा। यहाँ से 3rd रो से लेकर के 8th रो तक हमने रिपीट करना है। 3rd रो पर हमने केबल ट्विस्ट किया था और उसके बाद 1st और 2nd रो की तरह ही हम सारी रो बनाते गए हैं। तो 3rd to 8th रो हम रिपीट करते जाएंगे। तो अब हमारी ये 9th रो है राइट साइड से, तो सेम एज रो 3rd। तो एक बार मैं ये आपको एक बार फिर दिखा देती हूँ। पर्ल 1, रिपीट पैटर्न स्टार्ट, पर्ल 1, निट 2, 2 फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, पर्ल 1। अब देखिए ये वाला केबल ट्विस्ट करना है, जैसे यहाँ पर किया था वैसे ही हमने ये करना है। ये वाले स्टिच हम आगे से लेके गए थे तो इन्हें भी आगे से लाना है, तो इसलिए ये बैक साइड वाले हम पहले नीडल में डाल लेते हैं। अगर आप ऐसे चाहो तो ऐसे भी कर सकते हो। 4 स्टिच ऐसे डालें, इनको ऐसे एक नीडल में लिया, इनको एक नीडल में ऐसे लिया और फिर इसको वापस ऐसे कर लिया।
तो अब ये 4 फंदे सीधे बनाएंगे, नीट 4। अब रिपीट पैटर्न ओवर हुआ, अब रिपीट पैटर्न स्टार्ट, नीट पर्ल 1, नीट 2, एक फंदा उल्टा, 2 फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा। अब फिर हमने ये हमने केबल ट्विस्ट करना है। तो कैसे करेंगे, ये वाले फंदे बाद वाले, ये वाले आगे से आए हैं। अब आप ऐसे भी निकाल के कर सकते हो, इनको पहले नीडल में लीजिए, इनको आगे से नीडल में, जो आगे लेने हैं उनको आगे से लेंगे हम ऐसे, और फिर इसको ऐसे डालिए और केबल ट्विस्ट हो गया। केबल ट्विस्ट करोगे और इसे सीधा बनाओगे। यहाँ पर हमारा रिपीट पैटर्न ये ओवर होता है। और पर्ल 1, नीट 2, पर्ल 1। अब फिर हमने केबल ट्विस्ट करना है यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर ये वाले फंदे आगे लेके गए थे, अब फिर आप ऐसे निकालिए या आप ऐसे करिए, ये वाले ऐसे लेके आने हैं क्योंकि ये हमने बैक साइड से इनको आगे से लेके जाना है। ऐसे निकालो और ऐसे, और इसको वापस कर लो। तो अब ये 4 फंदे सीधे बना लेंगे। तो फ्रेंड्स ये हम 3rd to 8th रो रिपीट करते हुए हम जितनी भी लेंथ बनाना चाहते हैं इतनी लेंथ कंप्लीट कर लेंगे। तो ये कंप्लीट करके फिर मैं आपको आगे दिखाती हूँ। देखिए कितना सुंदर बन रहा है पैटर्न। तो चलिए बना लेती हूँ इसे मैं। देखिए ये 3rd to 8th रो रिपीट करते हुए ये मैं बनाती गई हूँ। देखिए तो इस तरह से बना है ये, और ये मैंने देखिए 80 इंचज़ लॉन्ग बना लिया है इस तरह से। ये 80 इंचज़ इसकी लेंथ बन गई है। आप अपने हिसाब से जितनी आपको नीडेड है उतनी ही बना लीजिए। और अब हमने इसे बाइंड ऑफ करना, और लास्ट में देखिए ये मैंने 7th रो बना ली है। 8th रो अभी रॉन्ग साइड से पैटर्न की जो है वो नहीं बनाई। 8th रो पर हम इसे बाइंड ऑफ करेंगे। तो ये रॉन्ग साइड से रो है इसलिए हम उल्टे स्टिचेस से बाइंड ऑफ करेंगे। ये 2 फंदे लेंगे, इस तरह 2 का 1 करेंगे, इसको वापस इस तरह से लेंगे, 2 का 1 कर देंगे। तो इसी तरह सारे स्टिचेस जो है वो बाइंड ऑफ कर देंगे। तो इस तरह से ये बाइंड ऑफ हो जाएगा। अब फ्रेंड देखिए मैंने इसे बाइंड ऑफ करके इसके जो पॉम पॉम है वो मैंने लगा लिए हैं, और आपको स्टार्टिंग में मैंने बता दिया था ये कौन से पॉम पॉम मेकर से ये पॉम पॉम बनाएंगे हम। तो देखिए ये बन करके रेडी हो गया है। तो इस तरह से लग रहा है, और ये दोनों साइड मैंने पॉम पॉम लगाए हैं, 2 पॉम पॉम। अगर आप बिल्कुल छोटे छोटे लगाने चाहते हो, जैसे कि जो वीडियो का लिंक दिया उसमें मैंने बहुत छोटे छोटे पॉम पॉम बनाए हुए हैं, तो आप यहाँ पर 4 भी लगा सकते हो, 6 भी लगा सकते हो, 5 लगा सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स बनाइए आप इसे। ओके फ्रेंड्स बाय, मिलते हैं कि नई वीडियो के साथ।